हेलो दोस्तों, राबे की रसोई में आप लोग का स्वागत है। और आज हम बनाने वाले हैं मसालेदार टेस्टी यमी पास्ता। तो ये पास्ता हम बनाने वाले हैं 5 मिनट में, और ये उबाले बिना बनाएंगे हम पास्ता। जिसे आप उबालते हैं फिर आप बनाते हैं, लेकिन ये हम बना देंगे सिर्फ 5 मिनट में। वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा। यहाँ हमने पैन को गर्म कर लिया है, इसमें डाल देते हैं सरसों तेल। और सरसों तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम डाल देते हैं अब जीरा। और यहाँ हमारा जीरा अच्छी तरह से चटक चुका है। और अब यहाँ हम डाल देते हैं कटे हुए प्याज, और इसे अब हम फ्राई करके ब्राउन कलर कर लेंगे। बहुत ही झटपट रेसिपी, आप लोग भी इस तरह से बनाइएगा। और इसे अच्छी तरह से हम चला करके ब्राउन कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ हम डाल देते हैं कुछ हरी मिर्च, इसे भी हम इसमें डाल के चला लेते हैं। और यहाँ हम डाल देते हैं टमाटर, और यहाँ हम डालते हैं कुछ मसाले, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। और इसे भी हम अच्छी तरह से चला लेते हैं। मसाले अच्छी तरह से पक जाएं तो इसमें हम डाल लेते हैं पानी इस तरह से। और यहाँ हमारा पानी जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें पास्ता डाल लेंगे। ये देखिए, हमने पास्ता को नहीं उबाला है, ये इसी में उबल जाएगा और पक भी जाएगा। इसे अच्छी तरह से चला लेते हैं एक बार, ये देखिए। और इसमें अब हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक, यहाँ हमने डाल दिया है। और अब इसे ढककर पका लेते हैं। और यहाँ देखिए पास्ता हमारा पक चुका है, सिर्फ हमने इसे 5 मिनट पकाया था। और ये देखिए, यहाँ हम डाल देते हैं टमाटो केचप, जिसका स्वाद बहुत ही टेस्टी आने वाला है। टमाटो पेस्ट पास्ता है हमारा, बहुत ही यमी लगता है। आप टमाटो का पेस्ट डालने से अच्छा आप सॉस डालिए, बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ हमने सर्व कर दिया है अपने पास्ता को, और सिर्फ 5 मिनट में परफेक्ट बन के तैयार है। बहुत ही यमी लग रहा है देखने में, गर्मा गर्म पास्ता बन के तैयार है। आप लोग भी बना सकते हैं इसे सिर्फ 5 मिनट में। इसे आप सुबह शाम नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ।